दोस्तों, ये चिड़िया अपने भूखे बच्चों के लिए फ्रेंच फ्राई चुरा कर भागती है, पर यह बदमाश लड़का उसे पकड़कर बहुत मारता है और तभी चिड़िया को बचाने एक बिल्ली आ जाती है। बिल्ली के डर से बदमाश लड़का वहाँ से भाग जाता है। बिल्ली चिड़िया को उसके घर ले जाती है और उसे घर पे छोड़कर उसके भूखे बच्चों के लिए मछली पकड़ने चली जाती है। बिल्ली मछली लाकर चिड़िया के भूखे बच्चे को खिला देती है और उनके साथ सो जाती है। पर ये क्या दोस्तों, ये बदमाश लड़का इस बिल्ली को मारने आ जाता है। जैसे ही ये बदमाश लड़का इस बिल्ली को पकड़ता है, बिल्ली को बचाने चिड़िया आ जाती है। चिड़िया इस बदमाश लड़के को मारकर भगा देती है। क्या दोस्तों, आपने अभी तक इन दोनों के दोस्ती के लिए एक लाइक नहीं किया है?